और फिर अल्लाह ने हजरत इमाम बुखारी रहमत लाल को ऐसा कबूल फरमाया ऐसा कबूल फरमाया यानी समझें कि वालदा ने अपना सब कुछ इनके लिए वकफ किया और इन्हें हदीस के लिए वकफ कर दिया हदीस के लिए वकफ कर दिया ये बुखारी शरीफ जो लिखी है ऐसे नहीं लिख दी ऐसे नहीं लिख दी आज तो अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए हम समझते हैं कि कुरान पढ़ने के लिए भी वजू की क्या जरूरत है क्या जरूरत है बगैर वजू के पढ़ने बगैर वजू के हाथ में लेने पकड़ने कौन इतना तकल्लुफ करेगा हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह रहमत ली जो किताब लिखी है एक दिन में नहीं दो दिन में नहीं सोलह साल या सत्रह साल में जाकर के मुकम्मल की सोलह साल या सत्रह साल में जाकर के मुकम्मल फरमाई हर हदीस को लिखने से पहले इमाम बुखारी रहमत गोसल फरमाते फिर दो रकात नमाज नफल पढ़ते फिर इस्तेखारा करते जब दिल मुतमिन हो जाता फिर उस हदीस को लिखते अंदाजा करें कि हर हदीस को लिखने से पहले कितने रकात नफल पड़े होंगे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह हसी इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई फरमाया तुम फलां किताब का दर्ज देते हो मेरी किताब का दर्ज क्यों नहीं देते यारसोल्ला आपकी किताब कौन सी है फरमाया बुखारी ये मेरी किताब है ये मेरी किताब है मेरे अजीजों मैं अर्ज यह करना चाहता हूं मदारस मामूली चीज नहीं है अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है अल्हम्दुलिल्लाह अपने इलाके में नॉर्थ कराची में अल्लाह पाक के फजल करम से बच्चियों का मदरसा कायम हुआ इस साल अल्हम्दुलिल्लाह आप हजरात की दुआओं की बरकत से पंद्रह बच्चे आलिमात का कोर्स करके फारग होंगी पंद्रह बच्ची और ये बच्चियां ऐसी नहीं हैं कोई बच्ची ऐसी है जिसने एम ए की है कोई बच्ची ऐसी है जिसने बी ए की है है कोई बच्ची ऐसी है जिसने यूनिवर्सिटी में एम ए में दाखिला ले रखा है और माशाल्लाह से ये कोर्स कर रही हैं मदरसे में हमारी तरतीब क्या है मैं बताना चाहता हूं इंसान का देखें आप कोई फैक्ट्री लगाते हैं कोई दुकान बनाते हैं तो आपका दिल चाहता है कि मुझे पता चले कि मेरे उस काम में प्रोजेक्ट में क्या हो रहा है आपके मोहल्ले का मदरसा है बताना चाहता हूं कि क्या हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह मदरसे में जब आपकी बेटी हमारी बेटी आती है तो पढ़ाने वाली मुअल्लिमा हो या तालिबा हो उसका पहला काम यह होता है कि मदरसे में आते के साथ ही सुबह आठ बजे उसने पहले दो रकात पढ़नी है फिर दो रकात पढ़नी है चार रकात पढ़ने के बाद फिर उसने अपनी जगह पर बैठे बैठे एक तस्वीर ला इलाह इल्ला ला की पढ़नी है यह उसका काम है यह उसका सबक है एक तस्वीर लाइला इल्लल्लाह की पढ़नी है एक तस्वीर अस्तफार की पढ़नी है और एक तस्वीर शरीफ की पढ़नी है फिर बच्चियां कुछ वो बच्ची हैं जो हाफिजा हैं पैंतालीस बच्चियां वो हैं जो हाफजा हैं एक मौलिमा की निगरानी में वो अपना पारा जो उन्होंने हिफज किया हुआ है उसका अपना पारा सुनाती हैं एक दूसरे को ताकि कुरान पाक की गिरदान हो भूलने ना पाए और जो बाकी बच्चियां हैं वो द्रुषि पढ़ती रहती है द्रुषि पढ़ती रहती जब ये बच्चियां फार हो जाती हैं ये भी द्रूषि में शामिल होती हैं द्रूषि पढ़ने के बाद फजाला अमाल की तालीम होती है उसके बाद दुआ होती है फिर बच्चियां अपनी क्लास में जाती हैं ग्यारह बजे लंच होगा पौने ग्यारह बजे लंच करने के बाद फिर बच्चियां चार रकात नफल चाश्त के पड़ेंगी अब बताइए जो बच्ची 6 साल इस तरह से गुजार रही है अगर छह साल में भी आदत नहीं पड़ेगी तो फिर बताएं कब आदत पड़ेगी मैं तहदीश बिन नेमत के तौर पर कहता हूं यह आप हजरात की दुआएं हैं आप हजरात की मेहनत है आप हजरात का इखलास है बच्चियों को मदरसे में तरगीब दी कि बेटा दुरुशरीफ से बढ़कर कोई नेमत नहीं है दुरू वो आमल है जो सुन्नतुल्लाह भी है अल्लाह का तरीका भी है और अल्लाह का हुक्म भी है अल्लाह चाहते हैं कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि सल्ला पर दुरुद पड़ा जाए अल्लाह फरमाते हैं कि हम भी पढ़ते हैं हमारे फरिश्ते भी पढ़ते हैं हम तुम्हें भी हुक्म देते हैं कि पढ़ो तो बच्चियों से कहा कि बेटा रास्ते में आते जाते दुरूद पढ़ें घर में दुरूद पढ़ें अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के फजलो करम पर रोजाना बच्चे घर में कितना दुरूद शरीफ पढ़ा घर में मजलिस से शरीफ हुई नहीं हुई कितनी देर हुई और खुद कितना पढ़ा रोजाना रजिस्टर में एंट्री होती है हर क्लास में हर बच्ची की इस साल जब टोटल किया तो अल्हम्दुलिल्लाह लाखों की तादाद में एक एक बच्ची ने द्रोषी पढ़ा लाखों की तादाद में एक एक बच्ची ने द्रोषी पढ़ा और इसी तरह घरों में कोई दिन ऐसा नहीं हुआ कि मजलसे द्रूषी कायम ना हुई मुझे दयानतदारी से बताओ फिर के साथ यह तरकीब दी कि बेटा मोबाइल हम ये नहीं कहते ये एक जरूरत की चीज है छुरी चाकू जरूरत की चीज है लेकिन यह छुरी चाकू आप दो साल के बच्चे के हाथ में नहीं देंगे डेढ़ साल के बच्चे के हाथ में नहीं देंगे है जरूरत की चीज वो रो रहे हैं कि मुझे दो लेकिन आप नहीं दे रहे इसलिए आप समझते हैं ये बच्चा है ये चाकू ये छुरी हाथ में लेगा तो अपना नुकसान कर सकता है। तो बेटा ये मोबाइल जरूरत की चीज है लेकिन बाज दफा इसके नुकसान ज्यादा हैं और आप दीन पढ़ने वाली हैं अगर खुदा ना खास्ता खुदा ना खास्ता कोई ऐसी चीज आप देखेंगी तो आपकी पूरी रूहानियत खत्म हो जाएगी आपके अनवारात खत्म हो जाएंगे मस्जिद में बैठ के कहता हूं बच्चियों ने अपने मोबाइल अपने वालदेन के हवाले कर दिए अपने वालदेन के हवाले कर दिया और कहा कि हम जब तक पढ़ रहे हैं हम मोबाइल इस्तेमाल नहीं करेंगे और उसकी लिस्ट भी मौजूद है उसके पीछे कसम खा करके कहता हूं मैं आपको वो खतूत दिखाता हूं जो वालदेन के हमारे पास आए हैं और वो किस कदर रो रो करके लिख रहे हैं कि मौलाना साहब हम बता नहीं सकते कि आपने कितना बड़ा एहसान कर दिया हम जच हो गए थे हम मोबाइल ना ले सके लेकिन अल्लाह ने इस मदरसे को जरिया बना दिया हमारी बच्ची अब मोबाइल देखने के बजाय कुरान देख रही है हदीस देख रही गाना सुनने की बजाय द्रुषरीफ पढ़ रही है मेरे अजीजों ये आपकी दुआओं की बरकत है ये आपकी तवज्जोहात की बरकत है किसी फर्दे वाहिद की मेहनत नहीं मेरे अल्लाह का करम आपकी दुआएं हैं आपकी इन बेटियों की जिन्होंने छह साल अल्लाह का कुरान देखा रसूलुल्लाह की अहादीस पढ़ी और सुनी द्रुशरी पढ़ा लाखों में पढ़ा लाखों में द्रोश पड़ा कल पांच फरवरी को उनका छह साल मेहनत का नचोड़ है खुशी का दिन है उनकी रिदापोशी होनी है उनके सरों पर एक फजीलत की रिदा चादर उड़ाई जाएगी यह चादर कोई मामूली चादर नहीं है यह इज्जत व आबरू की चादर है यह ऐसा दुपट्टा है कि हमारी दुआ है कि क्या तक उनके सरों पर कायम रहे और इस रिदाय फजीलत की बरकत से अल्लाह दीन उन बच्चियों में भी और उनके जरिए हुई नस्लों में भी अल्लाह जाली सारी फरमा दे और अलहमद बच्चियों ने बताया कि मजालसे द्रोशरीफ सिर्फ हमारे घरों में नहीं हमारे रिश्तेदारों में बहन भाइयों के घरों में अलहमदुल्ला मजाल से शरीफ कायम हो गई मेरे अजीजों इससे बढ़ करके आपके पैसे का फायदा आपको क्या मिलेगा मैं कसम खा करके कहता हूं अभी हमें अंदाजा नहीं कल क्या तो पता चलेगा कि जो हमने यहां रुपया लगाया था पैसा लगाया था जो यहां हमने दुआएं की थी जो यहां हमने तवज्जो दी थी अल्लाह ने उसका हमें कितना बड़ा समराता किया है ये मेरी आपकी बेटियां हैं बेटी बेटी ही होती है इनकी रूहानी खुशी इससे बढ़कर कोई नहीं है देखें आप बच्ची की रुख्सती करते हैं अपने रिश्तेदारों को बुलाते हैं यह उसकी दुनियावी खुशी है और यह इतना बड़ा एजाज उसको मिल रहा है यह रूहानी खुशी है इस रूहानी खुशी में कोई ऐसा ना हो जो शामिल ना हो अब आपकी शमूलियत कैसे होगी आपकी दर, मेरी आपसे दरखास्त है आप दुआ करें हम ये जो प्रोग्राम कर रहे हैं ये इस नीयत से कर रहे हैं एल्ला इसको दीन की मुअसर दावत का जरिया फरमा जितनी भी बच्चियां आए तालिबात आए हमारी मस्तूरात आए एल्ला कोई ऐसी ना हो जो खाली जाए हर एक दिन की मोहब्बत लेकर के जाए और मेरे अजीजों हम और कुछ नहीं कर सकते अपनी बच्चियों से उन्हें नमाज नहीं पढ़ा सकते या उनसे मोबाइल ऐसे प्रोग्रामों में उन्हें ला तो सकते हैं खुद भी आएं उन्हें भी लाए इंशाल्लाह आप देखेंगे कि अल्लाह कैसे काया पलटती है कैसे काया पलटती है एक बच्ची इस साल साल चौथे में उसने पढ़ा है यूनिवर्सिटी में पढ़ रही थी यूनिवर्सिटी में पढ़ रही थी और यूनिवर्सिटी में टॉप कर रही थी टॉप कर रही थी यूनिवर्सिटी में जब वो यूनिवर्सिटी को छोड़ करके यहां आई तो उसकी वालदा खफा हुई कि मैं तो तुम्हें डॉक्टर बनाना चाह रही थी और तुम क्या बन गई हो वालिद साहबी उसने वालिद और वालदा से कहा घर का माहौल आप समझ गए कैसा था घर का माहौल साथ नहीं दे रहा था अल्लाह ने अपनी रहमत से वो उसने एक साल की इजाजत ली एक साल के लिए आने दे एक साल के बाद जब वो यहां आई अल्लाह ने ऐसे काया पलटी अब उस घर में कोई दिन ऐसा नहीं होता कि मजलिस से दुरुशिफ कायम ना हो बाप उसमें शरीक ना हो अब उसके चार साल मुकम्मल हो गए और दो साल बाकी हैं यहां भी अल्हम्दुलिल्लाह वो टॉप कर रही है ऐसी ऐसी बचियां हैं ये हमारी बच्ची हैं और इनकी सरपरस्ती इनकी खुशी गमी और इनकी नेकी ये हमने देखनी है और इन हम उम्मीद रखते हैं इसका अजर भी अल्लाह हमें अता फरमाएंगे तो मेरी दरख्वास्त है कल इनशा आज जुमे के बाद इस प्रोग्राम की कामों के हवाले से इन शाह हमारे मोहल्ले के नौजवान बुजुर्ग सभी बढ़ बढ़ के अपने आप को पेश करते हैं तो मेरी दरख्वास्त है कि जुमे के बाद रुके ताकि काम काज जो भी करने होंगे वो करेंगे तो मगरब के बाद लेकिन अपने नाम लिखवाए और दुआएं भी खूब करें और इसके लिए जितने भी हमारे अहबाब ने किताबों की मद में जो बच्चियों ने जिन बच्चियों ने दृश्य पढ़ा उनमें माशा उन्होंने खूब तहारा उनको हमने नहीं बताया लेकिन हमने सोचा कि हम इन बच्चियों को इनाम देंगे अल्हम्दुलिल्लाह पचास साठ हजार रुपए के इनामात उन बच्चियों को दिए जा रहे हैं और इसी तरह वो बच्चे जो छह साल आलमा का कोर्स करेंगी लाख से ऊपर उनको इनामात दिए जा रहे हैं और अपने तौर पर जो अहबाब कर रहे हैं उनको अल्लाह खैर दे उनके माल जान में बरकत दे वो अपने तौर पर वो अलग कर रहे हैं मैं तो अर्ज ये करना चाहता हूं ये तो एक मामूली से है लेकिन जो कल कयामत के दिन उनका एजाजो इकराम होगा या वाले का एजाजो इकराम होगा उसका क्या हाल होगा अल्लाह ताला अपने कर्म से ये खुशियां हम सबको और हमारी औलादों को नसीब फरमाए और इन बच्चियों को जो पढ़ के यहां से फार हो रही हैं अल्लाह तब के लिए पूरे इलाके और मोहल्ले के लिए जरिए निजात बनाए बला